शिकारपुर के करीब ढक्कन शहर में जमींदार हुसैन ढक्कन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सबक एम पी ए जुल्फकार कुमारियो और इनके भाई टाउन चेयरमैन नजफ कुमारियो मिलकर मेरी जमीन पर कब्जा करवाने की कोशिश में है हसन ढक्कन ने मजदीद कहा की मेरे वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फकार भुट्टो के करीबी साथी थे और हम पुराने ज्याले हैं मगर अफसोस के साथ हम से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शिकारपुर के जनरल सिक्रेटरी जुल्फ़कार कुमार और ज्यादती कर रहे हैं वो अपने कुछ लोगों के जरिए हमको परेशान कर रहे हैं और धमकियाँ दिए जा रहे हैं बड़े अफसोस से आपके मुखातिब कर रहा हूँ आपको और ये बताना चाहता हूँ कि हम लोग और मेरे वालिद साहब पीपल्स पार्टी के बहुत पुराने कारकुन और जियाले हैं 1970 से हमारा पीपल्स पार्टी के साथ ताल्लुक है वन ऑफ़ द फाउंडिंग मेंबर्स मेरे वालिद शाहनवाज दखन साहब रहे हैं पीपल्स पार्टी के और जुल्फ़ार शहीद जुल्फिकार अली भुटो साहब के बहुत ही करीबी दोस्त थे और इस वक्त जो हमारे साथ जाती हो रही है वो जुल्फार कमारेव हैं जो अपने शिकारपुर ज़िले के जनरल सेक्रेटरी हैं सिंध के चेयरमैन हैं और उनके चाचा अजहर कमारी और आ, आ, अमीर अली भी हैं जो वाइस चेयरमैन हैं ज़िला शिकारपुर के आदमियों के जरिए कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं इस वक्त बहुत दफ़ा किया है और ये ये सिलसिला एक दो महीने से चल रहा है जिसमें हमारी जाती ज़मीन जो हमारी पोजीशन में रही है 200-300 सालों से आ, आ, उसको इन्होंने आदमी भेज के कब्जा कर रहे हैं हसन ढक्खन ने मजीद कहा जमीन में मौजूद गंदुम को भी उठाने की कोशिश में है और मुझ पर हमले भी किए गए हैं जिसका मुकदमा भी दर्ज नहीं किया गया क्योंकि पुलिस इनके हुक्म पर काम कर रही है हसन ढक्खन का मजीद कहना था कि जुलुफकार कुमारियों अपने कुछ अफराद के जरिए शहरियों को भी परेशान करते हैं जिसकी शिकायत है कारपो डी आई लाड़काना को भी दी है मगर हमारी कोई भी मदद करने को तैयार नहीं है क्यूँकी पुलिस सबक एम पी ए जुल्फकार कुमारी के हुक्म पर चलती है हमारी फ़सल उठवाने की चोरी कराने की उन्होंने कोशिश की है जिसकी वजह से हमने यहाँ लोकल इंतजामिया एस पी साहब से भी रा किया और आ, आ, उसके बाद इन्होंने हमारे पे कातलाना हमला कराने की भी कोशिश की जिसकी वजह से हमने एफ़ आई आर करने के लिए एस पी साहब को आ, रिक्वेस्ट की है तो अभी तक हमारी एफ आई आर एफ आई आर भी लॉन्च नहीं हुई है क्योंकि ये अपने जाति या लोकल कॉन्टैक्ट्स इस्तेमाल करते हैं कार कमार्यों और ये बाकी जो उनके बरदरान हैं तो आ, इस वक्त ये सिलसिला चल रहा है तो हम चाहते हैं कि अपने जो हाई अप्स हैं पीपल्स पार्टी के जिसमें चेयरमैन साहब बिलावल भुट्टो जदारी साहब और अपना वाइस चेयरमैन साहब आसिफ अली जदारी साहब अपनी अदी फरयाल तारपुर साहिबा इन सबसे हमारी गुजारिश है कि इन कमारियो ब्रादरान के ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाए क्योंकि हम आप लोग के वोटर्स हैं पिछले इलेक्शन में भी हमने इन्हीं लोगों को वोट किया था आ, और उसके बावजूद आ, इन्होंने हमारे साथी प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा कर रहे हैं कोशिश कर रहे हैं और आ, हमें बड़ा तंग किया है तो आ, उनसे हमारी ये गुजारिश है कि अगर हमारे साथ ये लोग ऐसा बर्ताव कर रहे हैं तो आप ये सोच सकते हैं कि ज़िले में जो बेचारे दूसरे ग़रीब लोग हैं उनके साथ इनका क्या बर्ताव होगा यहाँ ये मशहूर हैं इस ज़िले में कब्ज़े कराने के लोगों के साथ ज़्यादियाँ करने के बदमाशी करने के लिए तो मैं चाहूँगा कि ये नोटिस लिया जाए और हमारी मदद की जाए हसन धक्खन ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से मुतालबा किया है कि मेरी जमीन पर कब्जा करने वाले पीपल्स पार्टी के जनरल सिक्योरिटी जुल्फकार कमौरियों के खिलाफ पार्टी कार्रवाई की जाए और मेरे साथ इंसाफ किया जाए एंकर पर्सन अमज अरा वतन न्यूज शिकारपुर